दो सच्चे मित्रों की एक छोटी सी कहानी। बुद्धिमान बंदर। एक जंगल में एक खरगोश और बंदर रहते थे। वे दोनों बहुत अच्छे मित्र थे। एक दिन खरगोश अचानक एक गड्ढे में जा गिरा और वह रोने लगा। बंदर ने देखा खरगोश गड्ढे में गिर गया है और वह रो रहा है। बंदर उसे बचाना चाहता था। तब उसने अपनी लंबी पूंछ गड्ढे में खरगोश की तरफ डाली। खरगोश ने बंदर की पूंछ को कस करके पकड़ लिया और बंदर ने अपनी पूंछ को ऊपर की ओर खींचा और खरगोश बाहर आ गया। दोनों मित्र बहुत खुश थे।